Say that. Jhanvi? उन्होंने बोला अभी थोड़ी देर के लिए किसी फिल्म का रीमेक मत करो। ईशान, जानवी, बहुत सारी बधाई मिल रही होगी आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे, घर वालों ने भी कुछ कहा होगा, घर वालों ने ऐसा क्या कहा कि बेटा ये मत करना बाकी सब करना, इस सफलता के बाद, फिल्म देखने के बाद? जी ये मत करना, आई थिंक करण ने भी कुछ कहा होगा। आई थिंक उन्होंने कहा था कि जिंदगी में ये मत करना जो इन किरदारों ने किया। जानवी? उन्होंने बोला अभी थोड़ी देर के लिए किसी फिल्म का रीमेक मत करना। उन्होंने बोला अभी थोड़ी देर के लिए किसी फिल्म का रीमेक मत करना। यही करना, ये मत करना। And have you like a good student, like a good first time actor, gone online and read everything written about you? Everything. Everything. Every single thing I've read. Every word. Every word. And what did you do? Did you do a yay when they praised you, and did you do a nay when they didn't? I did like a yay times 100 when they praised me. Yeah. And then I cried secretly in my bathroom when they did, when they didn't. So I've done all of it. I've gone through all of the beats. You've been through the gamut. Like, I've, do you feel like older, wiser, and much more ready for the fraternity now today after this experience? I don't know. I feel much more motivated. I think I had a talk with you and with Shashank as well. And I think that the one thing that I've taken away from it is you just need to keep working, and you need to keep finding reasons to stay positive and working better and improving yourself. And that's what I aim to do. And, you know I have a long way to go, but I promise that I'll keep working at myself to make all of y'all proud and happy. I remember... Hi. Sorry. Yeah, hi. So my question is, I've watched Sairat and I have watched Dhadak. While Sairat was very heartening and strong and heavy, Dhadak was entertaining and, you know, it had a message. My question to you is, Dhadak has those quintessential dharma touches, you know, it's more glossy. We've not spoken about caste or class, you know. We have spoken about class, but they don't really look poor, the characters. So was that a thought that you all already put, that it has to look glossy and it has to look, you know, big as a dharma production movie, or what was it? Oh. I think I'll take that answer because Karan has nothing to do with it. He's actually standing there like, maine kuch nahi kiya. Dharma touches, I have many things to say about that, which I'll say later. Ma'am, to just answer that, I think when you talk about realism, realism also means that Taj Mahal is also real. When you go to Udaipur and you will see that city, you will realize that's exactly how that city looks. I have done nothing extra to try and make it look more beautiful or glamorous. My characters belong, especially Parthavi's character, she belongs to a Rajput family. So she is definitely far more, you know, richer in that sense and more exposed. That's the way she dresses. That's the way she is. Udaipur looks exactly like that. If you go there, and in fact, I remember in one of the screenings, a friend of mine saying, are you sure Udaipur looks like that? And he messaged me yesterday from Udaipur and he said, it does look like that. So there's been no attempt to try and glamorize it. We're trying to be as real. And when you call about poverty, when it comes to Madhu's character, who is from a lower middle class background, that's how those restaurants look in Udaipur. We didn't want to make it unnecessarily try and brush it down further just to kind of say that, oh, we are making a real film. I think the realism comes from the fact of where the characters are based. And when it comes to our approach on caste and class, the divide between Rajputs and Mewadis is a subcaste issue. It is a class and caste issue both. We didn't use the words to verbalize it, but cinema is an audio-visual medium. So I thought visually we have achieved it. Apparently, we should have been a bit more open about that, which is a lesson learned, we will. But I don't think so, we have brushed it aside. Visually, if you look at it, there is a big divide between the Rajputs and how they approach the caste issue. So I don't think so, we have shied away from it. Maybe we have not been too in your face about it, but lesson learned. Maybe next time if I approach a topic like that, I'll be more sensitive. Sir, honestly,
आई थिंक मैं बस इस बात से खुश हूँ कि लोग जा रहे हैं फिल्म देखने और लोग सराह रहे हैं और पसंद कर रहे हैं फिल्म को. आई थिंक काफ़ी लोगों ने बहुत ही प्यारी चीज़ें कही हैं, अच्छी चीज़ें कही हैं, लेकिन मेरे लिए सबसे मज़ेदार लम्हा ये था जब हम गेटी गैलेक्सी गए थे फिल्म देखने और ऑडियंस की जो रिएक्शंस थे वहाँ पर, जिस तरह से वो फिल्म को इन्जॉय कर रहे थे, वो देख के मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा आया. जी मेरे लिए भी हमारी फिल्म को इतना प्यार मिल रहा है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है. और ऐसे लग रहा है कि यू नो जिस टॉपिक को हम छेड़ना चाहते थे इस फिल्म के ज़रिए, अभी हमने इतने सारे लोगों को सोचने पे मजबूर कर दिया है, उनको एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एहसास के साथ छोड़ा है इस फिल्म के ज़रिए. और हाँ, मेरे लिए भी जब हम गेटी गैलेक्सी गए थे, ऑडियंसिस का रिएक्शन देख के मुझे बहुत खुशी हुई. मीनिंग दोस्त, परिवार, इंडस्ट्री, सबने फ़ोन किया, वो कोई मायने नहीं रखता, बस गेटी गैलेक्सी वाले ऑडियंस जो आए थे उनकी तालियों पे बड़े एंजॉय किया इन दोनों ने. हम जो महीनों से तारीफ कर रहे हैं उसका कुछ नहीं है, उसका कोई मायने नहीं है. कमर्शियल बच्चे भाई, बिल्कुल बहुत मेन स्ट्रीम बच्चे हो गए, मासी बच्चे हो गए हमारे. जानवी इधरों इतने ज़्यादा नर्वस थे कि जब हमारी स्क्रीनिंग चल रही थी, ये छुपके जाके फर्स्ट टू सीट्स पे ऐसे बैठ रहे थे और इंटरवल में दे वॉन्ट मूविंग, और ये इंटरवल पे टर्न अराउंड भी नहीं कर रहे थे ताकि लोग उनको पहचान ले या देख ले, वो सिर्फ ऐसे बैठे थे और फिर झुक के टर्न करके देख रहे थे कि कैसा लग रहा है सबके रिएक्शंस. आई थिंक थर्सडे इनका ऐसा ही कुछ गुजरा है. जानवी, क्लाइमेक्स वाज समथिंग वेरी अनप्रेडिक्टेबल एक्चुअली, लोगों को पसंद भी आया. तो हाउ डिफिकल्ट वाज दैट थिंग इन फैक्ट, लाइक यू नो, टू उस पे कितना वर्क किया था और हाउ डिड यू एक्चुअली कम अप विद दैट थिंग? जी एक्चुअली वो जो थॉट था वो ऑलरेडी मेरे दिमाग में स्टार्टिंग से था. इनफैक्ट वो मैंने करण को, जब करण ने मुझे पूछा कि तुम ये फिल्म क्यों बनाना चाहते हो, तभी मैंने उनके साथ वो एंड डिस्कस किया था. वो मेरे लिए जिस रीजन में ये कैरेक्टर सेट हैं और जिस तरह से कहानी फ्लो हो रही थी, वो सबसे लॉजिकल और सबसे करेक्ट एंड था. तो आई थिंक जब एक बार करण ने मुझे कह दिया कि ही इज़ ऑन बोर्ड विद दैट, फिर मेरे लिए वो ज़्यादा टफ नहीं था. और जो उसका एग्जीक्यूशन था, बिकॉज इट वॉज अ वन शॉट, आई डोंट वांट टू से मोर इन डिटेल, क्योंकि काफ़ी लोग आई एम होपिंग अभी भी फिल्म देखने जाएंगे सेकेंड और थर्ड वीक में. तो वो करने में हमें बहुत मज़ा आया. इनफैक्ट वो दैट वॉज द फर्स्ट शॉट दैट आई डिस्कस्ड विथ माई डी ओ पी मिस्टर विष्णु राव. वो पहला शॉट था जो हमने डिज़ाइन किया था, बट इट वॉज द लास्ट शॉट ऑफ द फिल्म बी शॉट. तो मेरे लिए वो इमोशनली बहुत करेक्ट था, इमोशनली बहुत स्ट्रॉन्ग मोमेंट था वो. और जिस कैरेक्टर्स पे हम की कहानी हम बता रहे हैं, उनके हिसाब से वो बहुत लॉजिकली करेक्ट था. तो इट इज़ समथिंग विच आई एम वेरी प्राउड ऑफ इन टर्म्स ऑफ, उसका जो मैसेज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हमारी रियलिटी है, जो वो दर्शा रही है वो बहुत ज़रूरी है, और टेक्निकली भी जो हमने अचीव किया है उसके साथ, आई थिंक वी आर वेरी हैप्पी विद द वे इट्स टर्न्ड आउट. जानवी, योर क्लाइमैक्स सीन हैज़ लेफ्ट द ऑडियंस स्पीचलेस. यू नो, एवरीवन गोज आउट विद अ हैंगओवर एंड यू नो फॉर मिनट्स, you know, till they actually come out of the auditorium, you hardly see people talking. So I want you to share, what was the prep you went, because it was a very demanding and very intense scene, you know, where there is a silent scream and, you know, it's really very impactful. So what was it that you had to go through or prepare for the scene? So I don't know how to answer this question without giving away aspects of the ending. But the only thing I want to say is I had Shashank with me to guide me, and I think that all of us, by that point, because it was the last thing that we shot, we were very invested in our characters, and there was a genuine sense of attachment. I mean, I hope this doesn't sound arrogant, lekin zyada acting nahi karni padi, kyunki feeling hum sab ke liye pure film mein actually bahut real tha, har moment mein. और एट दिस स्टेज आई वुड ऑल्सो जस्ट लाइक टू थैंक एवरीवन, आप लोग सब ने, जितने भी लोगों ने रिव्यूज़ भी दिए हैं, किसी ने स्पॉयलर में एंड नहीं बताया, तो रियल थैंक यू टू ऑल द मीडिया पीपल एंड एवरीवन आउट देयर दैट रियली अप्रिशिएट. हम लोग बहुत डरे हुए थे कि कहीं ना कहीं वो एंड बाहर नहीं आ जाए, बट रियली थैंक यू एवरीवन. क्लाइमेक्स पे काफ़ी बातें हो रही हैं, आपने भी कहा कि आपने क्लाइमेक्स पहले लिखा. अगर हम कयामत से कयामत, रामलीला सब में देखें, तो जो ऑनर किलिंग का मुद्दा है, जिस पर आपने बहुत रिसर्च किया है, ये हमें बताया था, उस पर जितनी भी फिल्में बनी हैं उसमें एक दिखा दिया गया है कि या तो सुसाइड किया उन्होंने या फिर उनका मर्डर कर दिया गया. क्या आपको नहीं लगता कि उसके आगे बढ़कर उसका जो डरावना थिंग है, जो भयानक चीज़ आपने दिखाई, उसका जिन लोगों ने किया है उनका भी
कुछ रिएक्शन दिखाना चाहिए कि नहीं ये गलत है और आपको इसकी मैम जो गलत है जो जिस कारण से हमने दिखाया है और जो एंड में हमने स्लेट डाला है वो हमारा पर्सपेक्टिव दर्शाता है जैसा कि हमने कहा जो हमारा सोर्स मटेरियल है जो ओरिजिनल है वो भी हम एक ऐसे एंड पे छोड़ता है कि जहाँ पर उसने आपको जवाब नहीं दिया है आपको सोचने पे मजबूर किया है कि ये कहानी है ये कहानी का अंत है हर कहानी का अंत अलग होता है अब उसका क्या मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो हम सबको सोचने की ज़रूरत है अगर आप न्यूज़पेपर्स उठाएं आसपास आप रोज़ आज का न्यूज़पेपर भी आप उठाएंगे ऐसी घटनाएं रोज़ घट रही हैं उसका कोई अंत नहीं है उसका कोई जवाब नहीं है ना मेरे पास कोई जवाब है कि ये बंद कैसे हो सकता है या ख़त्म कैसे हो सकता है ये फिल्म और जो हम मैसेज देना चाहते हैं ये उसकी निंदा ही है हम कहना चाहते हैं कि ये गलत है पर आई डोंट नो उसका एंड क्या होना चाहिए हाउ कैन वी स्टॉप इट ये जवाब हम सभी ढूंढ रहे हैं तो आई थिंक जो पूरी पिक्चर का पर्सपेक्टिव है जो हमारे एंड स्लेट का पर्सपेक्टिव है इट इज़ जस्ट टू ब्रिंग आउट द रियलिटी टू यू एंड टू लीव पीपल विद द थॉट कि दिस इज़ व्हाट इज़ हैपनिंग और अब हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं वी हैव जस्ट वन क्वेश्चन